उनका पराभव हो गया है पराजित हो गए स्वीकार करना चाहिए मोदी यही चेहरा था बीजेपी का अब तक दस साल मोदी है तो मुमकिन है मोदी की सब गारंटी है सब गारंटी लोगों ने खत्म कर दी आप स्वीकार तो करो क्या हम हार गए हैं बीजेपी को बहुमत नहीं मिला है भाई बहुमत का जो आंकड़ा है वो आंकड़ा मैं उनको बता दूंगा उनको दो सौ पैंतीस दो सौ चालीस सीटें कुछ मिली है मैं देखे नहीं क्या ये बहुमत है कल से मैं देख रहा हूँ इंडिया की सरकार इंडिया की सरकार लाने जा रही थे मोदी की सरकार मोदी जी की सरकार लाने की बात हो रही थी ना तो मोदी जी की सरकार कहाँ है ये जो दो चंद्रा बाबू जी और नीतीश कुमार जी ये जो दो बाबू है दो जो लकड़िया है उसका ऊपर अब ये सरकार बनेगी वो कभी भी हिल सकती है तो मोदी जी की तो नाक कट गई है तो हमारा हम हमको बिना नाक वाला प्रधानमंत्री नहीं चाहिए कैसे घूमेंगे मोदी ब्रांड इज फिनिश अभी ईडी सीबीआई इनकम टैक्स ये तो बहुमत नहीं जितना लाना था उतना ला दिया ईडी सीबीआई ने 240 सौ चालीस ईडी सीबीआई का आंकड़ा है ये थोड़ी बीजेपी का आंकड़ा है बीजेपी हार गई है जो उनको सीटें मिली है वो ईडी सीबीआई, इनकम टैक्स की ताकत से मिली है दहशत से मिली है वो सरकार बनाने अगर जा रहे तो जाने हम उनका स्वागत करेंगे डेमोक्रेसी है हम लोकतंत्र को मानते हैं उनको सरकार बनाने का तैयारी करने का पूरा अधिकार है लेकिन हमारे पास भी आंकड़ा है हम भी अभी 250 तक तो है हमको तो आ, आप लोग 100 सीट भी दोनों के तैयार नहीं थे लोगों ने हमको 250 सौ पचास सीट दी और सरकार बनाने का मैंडेट है आपके पास कहाँ मैंडेट है अगर चंद्रा बाबू और नीतीश कुमार जी ने तय कर लिया कि हमको ताना शाह के साथ नहीं जाना है हमें लोकतंत्र के साथ जाना है हमें डेमोक्रेटिक सिस्टम में काम करना है और ये दोनों नेता ने अब तक तानाशाही के खिलाफ संघर्ष किया है कुछ चंद्रा बाबू जी हो या नीतीश कुमार जी हो मुझे नहीं लगता है लोग तानाशाह के साथ जाएंगे धन्यवाद तो क्या देश के प्रधानमंत्री ने कहा मतलब अपने मन को पूछो ने कहा है कि मैं जो है उनका धन्यवाद करता हूँ तीसरी बार सरकार बनवाने के लिए तीसरी बार सरकार मोदी जी की सरकार नहीं बन रही है इसको धन्यवाद दे रहे हो लोगों ने आपको नकार दिया वाराणसी बनारस में आपको लेने के देने पड़ गए जीतने के लिए आपसे ज्यादा तो अमित शाह को आप मिला है लीड मिला है उनके गांधीनगर से राहुल गांधी जी को वाराणसी और रायबरेली से चार चार लाख के उनका लीड मिला।, मिला है और आप काशी के पुत्र गंगा के पुत्र आपको बनारस में डेढ़ लाख का लीड मिला है भाई आपको आप तो हारने जा रहे थे तो आप नहीं? आप किसका धन्यवाद देते हो लोगों ने इंडिया आघाड़ी को जिताया है बेसिकली ये आपका नैतिक पराजय आपका हुआ है आपको स्वीकार करना चाहिए पहले ये आप मान्य करो कि मैं मनुष्य हूँ मैं भगवान नहीं हूँ लोगों ने मुझे भी हराया है आप स्वीकार करो कि मैं मनुष्य हूं मैं भगवान नहीं हूं क्या वो देश के वोटर नहीं है वो देश के सिटीजन नहीं है वो देश के नागरिक नहीं है संविधान बचाने के लिए और इस देश में जो तानाशाही चल रही थी ईडी सीबीआई इनकम टैक्स का जो दहशत टेररिज्म चल रहा है उसके खिलाफ अगर देश की जनता ने आवाज उठाया है अपने मत के अधिकार के माध्यम से तो क्या उसको आप कंडेम करेंगे हमको वोट मिला है और हम उनका स्वागत करते हैं हम उनके आभारी है अगर राहुल गांधी जी स्वीकारने को तैयार है नेतृत्व तो हम विरोध क्यों करेंगे राहुल गांधी देश के नेता ने तो ने ने है ये प्रूफ क्या तो है राहुल गांधी लोकप्रिय तो नेता है जिसकी जनता ने उनको स्वीकारा है हम सब उनसे प्यार करते हैं हम उनको चाहते हैं सब लोग इंडिया गठबंधन में प्रधानमंत्री पद के ऊपर कोई मतभेद ही नहीं है हम ये लड़ाई हमें सत्ता चाहिए इसलिए नहीं लड़ी है हम लड़ाई संविधान की रक्षा के लिए लोकतंत्र की रक्षा के लिए ये जो तानाशाही चल रही है ईस्ट इंडिया कंपनी इन द ब्रैकेट गुजरात तो उनकी तानाशाही लुटमार चल रही है उसके खिलाफ ये लड़ाइयाँ लोगों ने हमको वोट दिया है नरेंद्र मोदी अमित शाह ने मान्य करना चाहिए को हार गए हैं बात ऐसी है बात ऐसी चंद्रा बाबू जी चंद्रा बाबू जी और नीतीश कुमार के सिवाय क्या मोदी सरकार बना सकते हैं अपने ताकत मोदी जी और शाह के पास इतनी ताकत है बीजेपी के पास इतना बहुमत है नहीं है इसलिए मैं कहता हूं मोदी और अमित शाह ने अपनी हार मान्य करनी चाहिए चंद्रा बाबू जी को निर्णय लेना है उनको डिक्टेटर शिप के साथ जाना है हुकुमशाही के साथ जाना है तानाशाही के साथ जाना है या लोकतंत्र के लिए लड़ना है जो हम लोग लड़े हैं नीतीश कुमार जी तो इमरजेंसी में जेल में गए थे नीतीश कुमार ने हमेशा तानाशाही के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की है अभी बात ऐसी है बात ऐसी है चंद्रा बाबू जी चंद्रा बाबू जी और नीतीश कुमार के सिवाय क्या मोदी सरकार बना सकते हैं अपने ताकत मोदी जी और शाह के पास इतनी ताकत है बीजेपी के पास इतना बहुमत है नहीं है इसलिए मैं कहता हूं मोदी और अमित शाह ने अपनी हार मान्य करनी चाहिए चंद्रा बाबू जी को निर्णय लेना है उनको डिक्टेटर शिप के साथ जाना है हुकुमशाही के साथ जाना है तानाशाही के साथ जाना है या लोकतंत्र के लिए लड़ना है जो हम लोग लड़े हैं नीतीश कुमार जी तो इमरजेंसी में जेल में गए थे नीतीश कुमार ने हमेशा तानाशाही के खिलाफ अपनी आवाज बुलंद की है ऐसे बहुत से छोटे छोटे दल है तो आप वो तय करेंगे इस देश में लोकतंत्र रहना या ताना क्या तानाशाही रहेगी सरकार बनाने की कोशिश की जाएगी देखिए बात ऐसी है किसी को क्या देना है क्या करना है ये आप चर्चा का विषय नहीं है सबसे पहले अभी हम दिल्ली में जाएंगे इंडिया गठबंधन के सभी नेता दिल्ली में बैठेंगे राहुल जी सोनिया जी शरद पवार जी उद्धव जी सब हम बैठेंगे वहां हम चर्चा करेंगे निर्णय होगा निर्णय एक मत से होगा ये भी मैं कहता हूँ चर्ण। चर्ण। अमोल कीर्तिकर अमोल कीर्तिकर को कर हारे नहीं है उनकी जीत हो गई लेकिन वो जीत की चोरी कर गई वाइकर को जिस प्रकार से जिताया गया उसे मैं चोरी चपाटी पाकिट मारी बोलता हूं आपके हाथ में सत्ता है पैसा है तो आपने एक जीती हुई सीट शिवसेना को उसकी पाकिट मारी की है पिक पॉकेटिंग किया है ये? ये विजय जो है जो मिला है उनको जिसको घोषित किया विजयी हो गया रिकाउंटिंग में भी विजयी हो गई फिर भी रिजेक्टेड होट के आधार पर उनको यही गो, घोषित किया उसे मैं चोरी बोलता हूँ यही डकैती है और उसके खिलाफ हमारी लड़ाई चल रही है जिसने ये किया है ऑफिसर को बख्शा नहीं जाएगा सभी की एक भूमिका है उसका मतलब है नरेंद्र मोदी तानाशाह है उसका मतलब है नरेंद्र मोदी संविधान के खिलाफ काम करता है यही विचार बाबू नायडू और यही विचार नीतीश कुमार जी का भी है मुझे पूरे मुझे, मुझे मुझे मालूम नहीं था कितने बड़े नेता थे बड़े बड़े नेताओं को बड़े बड़े नेताओं को हरा गया मैंने कहा था कि स्मृति ईरानी राहुल गांधी के पीए से हरेगी राहुल गांधी की पीए ने उसको हरा दिया है जिसकी अब उनके औकात होती है उस औकात के साथ जय पराजय होता है सर तो मराठी दिल्ली में सरकार स्थापित कर आधी तुम्हें मान्य नरेंद्र मोदी हा ब्र्ड राहला नी ब्री भाजप की ब्रांडी हो गई है क्योंकि ब्रांड खत्म हो गया नरेंद्र मोदी ब्रांड नहीं है मोदी की गारंटी अब नहीं बची है सरकार मोदी मोदी सरकार आने वाली थी ना अब तक 2014 2019 मोदी सरकार मोदी सरकार कल से मोदी जी के तेवर बदल गए अब एनडीए की सरकार एनडीए की सरकार लोगों ने लोगों ने तो इंडिया गठबंधन को होट दिया है हमारे पास 250 का आंकड़ा है उससे आगे हम जल्दी जाएंगे आप क्या है बीजेपी के पास मोदी जी बोल रहे हैं की पूरे विपक्ष के पास जितना आंकडा नाही है उतना हमारे पास बीजेपी के पास है भाई आपके पास तो बहुमत का आकडा था दो हजार चौदा वो दो हजार उन्नीस तो, तो आप सबसे पहले सगळ्यात ते मान्य करा की तुम्ही देव नसून मनुष्य आहात आणि सामान्य मनुष्य आहात आणि या देशाच्या जनतेनं तुमचा पराभव केलेला आहे तुम्हाला के तुम्ही कोण आहात हे दाखवून जमिनीवर आणलेलं आहे वाराणसीमध्ये आपण काशीपुत्र गंगापुत्र देवपुत्र आहात ना आपल्याला तुमच्या काशीमध्ये जिंकण्यासाठी तुम्हाला संघर्ष करावा लागला दीड लाख मताने जिंकला तुमच्यापेक्षा राहुल गांधी वायनाड आणि रायबरेली इथून चार चार लाखानं जिंकले अमित शहा चार लाखानं जिंकले तुम्ही मान्य करा की पराभव झालेला आहे हा आता मग तुम्ही इंडियावरती बोला बोला ना तुम्ही स्वतःच्या ताकदीवर भारतीय जनता पक्ष सरकार बनवू शकत नाही हा पहिला परा चारशे हा चारशे सोळा तीनशे पण झाले नाही आणि ज्या जे त्यांना आकडे मिळाले त्यातल्या पंचवीस टक्के जागा या चोरलेल्या आहेत बेमानी करून मिळवलेल्या आहेत जशी अमोल कीर्तीकरांची जागा मुंबईतली ती पूर्णपणे चोरी पाकिट मारी बेमानी करून मिळवलेली आहे संबंधित अधिकारी रिटर्निंग ऑफिसर ह्याला त्याचा जाब द्यावा लागेल लक्षात घ्या सरकार आमचं केंद्रात येणार नक्कीच आम्ही पाहू ना विसरलो नाही आम्ही एक जिंकलेली जागा दोन हजार सातशे मताने जागा जिंकली रिकाउंटिंग मध्ये परत ती जागा जिंकली तिसऱ्यांदा परत रिजेक्टेड पोस्टल बॅलेट वर तुम्ही ती जागा जर तुम्ही कोणाला देत असाल या हा लोकशाहीचा आणि मतदारांचा अपमान आहे हा अपराध आहे आणि कुठं दोष आढळतो ठीक आहे याच्यावरती पक्षामध्ये देवेंद्र फडणवीस यांनी पराभव मान्य केला पाहिजे विदर्भामध्ये भारतीय जनता पक्ष पूर्णपणे सपाट साफ झालेला आहे एक नागपूर आणि थोडंफार अकोल्या तिरंगी लढतीमध्ये जिंकलेलं सोडलं तर चंद्रपूरपासून वर्धा गडचिरोली सर्वत्र सर्वत्र महाविकास आघाडीचा विजय झाले फडणवीस हे विदर्भाचे अनडिस्प्युटेड लीडर होते असं म्हणत म्हणत होते लोक महाराष्ट्रात त्यांच्याशिवाय पान हलणार नाही महाराष्ट्राने त्यांचं झाडं झुकडून फेटले मी पहिल्या दिवसापासून सांगत होतो की महाविकास आघाडीला थर्टी प्लस जागा मिळतील आमचा तोच आकडा आहे आम्ही काही अठ्ठेचाळीस जिंकू आणि देवेंद्र फडणवीस यांनी पराभव मान्य केला पाहिजे विदर्भामध्ये भारतीय जनता पक्ष पूर्णपणे सपाट साफ झालेला एक नागपूर आणि थोडंफार अकोल्या तिरंगी लढतीमध्ये जिंकलेलं सोडलं तर चंद्रपूर पासून वर्धा गडचिरोली सर्वत्र सर्वत्र महाविकास आघाडीचा विजय झालेला फडणवीस हे विदर्भाचे अनडिस्प्युटेड लीडर होते असं म्हणत म्हणत होते लोक महाराष्ट्रात त्यांच्याशिवाय पान हलणार नाही महाराष्ट्राने त्यांचं झाडं चुकडून फेटलेलं मी पहिल्या दिवसापासून सांगत होतो की महाविकास आघाडीला थर्टी प्लस जागा मिळतील आमचा तोच आकडा आहे आम्ही काही अठ्ठेचाळीस जिंकू वगैरे काय म्हटलं नाही आम्ही तीस पेक्षा जास्त जागा जिंकू कारण आम्हाला माहिती होतं पाच सहा जागाही चोरणार आहेत चोऱ्या मारा करणार आहेत हे लांड्या लावाड्या करणार आहेत काय दिसलं तुम्हाला मुंबई तर तेव्हा ही लढाई आमची ती जारी राहील आम्ही केंद्रामध्ये जिंकलेलो आहोत मी परत सांगतो आम्ही जिंकलेलो आहोत महाराष्ट्रात हाच फॉर्म्युला राहील महाविकास आघाडीचा आणि विधानसभेला आम्ही एकशे पंच्याऐंशी एक जागा जिंकतो संपूर्ण त्यांचा जो परिवार आहे त्यांनी खरं म्हणजे पुढल्या अठ्ठेचाळीस तास मोदींप्रमाणे ध्यान लावलं पाहिजे ध्यान चिंतन न करता त्यांनी कुठेतरी हिमालयात वगैरे जाऊन ध्यान करून परत यावं सत्ता का नाही करायची तर नरेंद्र मोदींकडे बहुमत नसताना ते सरकार बनवण्याची भाषा करतात <laughs> मग इंडिया आघाडीला लोकांनी मॅन्डेट दिलेलं आहे मोदींना हटवा म्हणून आम्ही सरकार का स्थापन करायचं नाही किंवा का प्रयत्न करायचे नाही कुमार यांच्याशी प्रत्येकाचं प्रत्येकाचं प्रत्येकाशी बोलणं सुरू आहे लोकशाहीमध्ये चंद्राबाबू नायडू आणि नितीश कुमार हे लोकशाहीचे रखवालदार आहेत पहिल्यापासून भारतीय जनता पक्षानं आणि त्यांच्या काही नेत्यांनी चंद्राबाबूचाही कसा छळ केला हे चंद्राबाबू विसरलेले नाहीत त्यांच्या बोलण्यातून ते दुःख आम्ही समजून घेतो अनेकदा आणि नितीश कुमार हे लोकशाहीच्या संदर्भात अनेकदा त्यांच्या भूमिका स्पष्ट आहेत <coughs> त्याच्यामुळे देशामध्ये दे पुन्हाही हुकुमशाही यावी मोदी

लोकतंत्र बचाने के लिए हमको जो करना है हम कर लेंगे